200 किलो का टाइगर। जी है मेरे भाइयों, आज अपनी आंखों से देख लो 200 किलो का चीता। आप लोगों ने इतना बड़ा चीता कभी नहीं देखा होगा, आज अपनी आंखों से देख लो 200 किलो का टाइगर। जी है मेरे भाइयों, आज अपनी आंखों से देख लो। आप लोग देखकर हैरान हो जाओगे। आप वीडियो में बने रहिए, जो नए लोग फॉलो कर लेना, वीडियो को लाइक कर देना। मैं अभी आप लोग लाइव दिखाऊंगा। जी है मेरे भाइयों, आप देखकर हैरान हो जाओगे, आपको यकीन नहीं आएगा। आप वीडियो में बने रहिए तभी आप लोग देखने को मिलेगा आपको। जी हाँ मेरे भाइयों, आप लोगों ने कभी नहीं देखा होगा इतना बड़ा टाइगर। जी हाँ मेरे भाई, 200 किलो का। आज अपनी आंखों से देख लो बिल्कुल लाइव। आप वीडियो में बने रहिए, मैं अभी आप लोगों को दिखाने वाला हूँ। अपनी आंखों से देख लो। जी हाँ मेरे भाइयों।